नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी में वेग इस यूट्यूब चैनल पर। 26 अगस्त 2022 JIT 939 की शिफ्ट 1 का पेपर आप जो टाइपिंग पेपर आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। इसमें 1661 टोटल स्ट्रोक्स आए थे और वर्ड्स 332 थे और ये आपको टाइप करना था 10 मिनट के टाइम में। तो इसमें आप एक चीज़ देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है कैपिटल लेटर्स का ज़्यादा यूज़ हुआ है, यानी कि आपको शिफ्ट की पे आपकी अच्छी कमांड होनी चाहिए, क्योंकि शिफ्ट से ही जब शिफ्ट से किसी लेटर को हम दबाते हैं या अल्फ़ाबेट को जो की अगर प्रेस करते हैं तो वो कैपिटल हो जाती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बहुत सारे जो हमारे यहाँ पे वर्ड्स हैं उनमें उनका पहला लेटर जो है कैपिटल है। तो अगर आपकी शिफ्ट की पे भी आपकी अच्छी कमांड होगी तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली थी इस टाइपिंग पेपर में। तो ये तो था 26 अगस्त की शिफ्ट 1 का आपका पेपर। और पिछले 25 अगस्त का मैं वीडियो नहीं डाल पाया था, क्योंकि पिछले कल मेरा भी टाइपिंग टेस्ट था JIT 939 का। तो सुबह भी मैं ट्रैवलिंग में था, फिर वहाँ पे मेरी 1 बजे वाली शिफ्ट थी तो मैं 1 बजे वहाँ पे पहुँचा था। फिर वहाँ पे मेरा टाइपिंग टेस्ट लगभग 2:30-3 बजे तक हुआ था। फिर बाद में उसमें फिर से मैं ट्रैवल कर रहा था घर के लिए, तो मैं घर को बहुत लेट पहुँचा था, फिर मैं वीडियो नहीं बना पाया था। तो उसका एक्सपीरियंस भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। उसके लिए भी आज वीडियो आ जाएगी, शाम तक एक्सपेक्टेड है। और जो मैंने टाइपिंग पेपर मेरा था वो भी मैं जो आपका लिंक मैं इसमें प्रोवाइड करूँगा, ड्राइव का लिंक होगा उसमें मैं अपडेट कर दूँगा। और जो पिछले कल के सारे टाइपिंग पेपर आ चुके हैं मेरे पास, मैं सारे ही अपलोड कर दूँगा और आज का ये जो है इसको भी अपलोड कर दूँगा। तो आप इनको ज़रूर ट्राई करें। और अभी तो देखने को लग रहा है कि जैसे मेरा कल टाइपिंग पेपर था उसमें भी कैपिटल लेटर्स आए थे, उसमें भी शिफ्ट का काफ़ी ज़्यादा यूज़ हो रहा था टाइप करते वक्त। तो उसका तो मैं आपको शेयर कर दूँगा। और ये आज का टाइपिंग पेपर भी आप देख सकते हैं। तो बाकी मैं आपको सारी चीज़ें जो हैं नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा कि मेरा टाइपिंग कैसे रहा और मैंने जो टाइप किया है वो भी आपको मैं शेयर करूंगा। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड आपका दिन शुभ हो।